आखिर ऐसा क्या है अमेज़न जंगल में जहां जाने से लोग आज भी डरते हैं? क्योंकि यहाँ रहता है दुनिया का सबसे विशाल सांप ग्रीन एनाकोंडा। और कहा जाता है कि यहाँ ऐसे अजीबोगरीब जीव पाए जाते हैं जिन्हें वैज्ञानिकों ने भी आज तक नहीं देखा है। अमेज़न जंगल इतना घना है कि यहाँ सूरज की रोशनी भी जमीन तक नहीं पहुँचती। इसी घने अंधेरे में छिपा रहता है ग्रीन एनाकोंडा, एक ऐसा दैत्य जो 30 फीट तक लंबा हो सकता है और जिसका वजन 250 किलो से भी ज्यादा होता है। ये अपने शिकार को डंसता नहीं बल्कि बिना आवाज किए शरीर को तब तक कसता है जब तक शिकार की सांसें थम नहीं जाती। इसीलिए लोग यहाँ जाने से डरते हैं। और हाँ, रोजाना ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें।